exactly what I'm trying to do. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات فالأحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وأزواج سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محبوب الله حمد والصلاة کے بعد انتہائی عزتوں کے لائق انتہائی مشفق و اخلاص و محبت سے بھرے ہوئے پیمانوں سے لبریز میری مراد حضرت العلام محقق اہل السنہ حضرت قبلہ مولانا ظفر محمود صاحب مجددی فراشوی زیدہ مجدوہ مجھ سے قبل بہت خوبصورت بیانات بڑے فصاحت اور بلاغت بڑے بیانات انتہائی عزتوں کے لائق حضرت قبلہ پیر سید سعادت علی شاہ صاحب دیدہ مجدوہ کا ہوا پیکر اخلاص و محبت فصیح اللسان حضرت قبلہ پروفیسر ڈاکٹر ساجد الرحمن صاحب دیدہ مجدوہ کے اور قبلہ حضرت علامہ صاحب کا بھی بیان آپ نے سماعت فرمایا ان عظیم الشان بیانات کے بعد میں جو بات محسوس کرتا ہوں کہ خطابات عقائد کے اعتبار سے بھی مسلک کے اعتبار سے بھی آج یوم العشورہ کی نسبت سے بھی جتنے خوبصورت بیانات اور بالخصوص پیر ساجد الرحمن صاحب دیدہ مجدوہ کا جو خطاب ہوا ہے انہوں نے جو کمپیریزن کرب و بلا میں جو کچھ جس بنا پہ برپا ہوا تھا
आज भी वही मनाजिर वही कैफियत मौजूद हैं, लेकिन एहसासात से इसका ताल्लुक है। आज भी ये इस्लाम उसी कर्बोबला का मुतकाजी है जो इमाम आली मकाम ने इस तरह से अपनी कुर्बानियां पेश की हैं कि हर कुर्बानी के बाद रब को देखकर मुस्कुराते थे और अर्ज करते थे, ये सब कुछ इस्लाम पर कुर्बान करने के लिए और नाना जान के दीन का परचम बुलंद करने के लिए है। क्योंकि टाइम खासा हो चुका है, मैं इंशाअल्लाह चंद एक मारूजात पेश करने की सआदत हासिल करूँगा। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम। बिला तमहीद मैं कुरान मजीद की जो आयत मुकद्दसा मैंने तिलावत की है उसको मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। कोशिश करूँगा कि कुरान मजीद फुरकान हमीद से शहादत और उसका फ़लसफ़ा वो कुछ अर्ज कर सकूँ। अल्लाह की तौफीक और निगाह मुस्तफ़ा के तुफैल और हुजूर ख्वाजा साहब की तवज्जुहात से इंशाअल्लाह चंद बातें अर्ज करने की सआदत हासिल करता हूँ। بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله न कहो किन्हें जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाएं, बल्कि वो जिंदा हैं लेकिन तुम्हारा फहम तुम्हारा शऊर तुम्हारी अक्ल उस हयात का तसव्वुर नहीं कर सकती। तुम्हारे में जिस कदर भी अकल है वो खुदाए लम्मी अज़ल ने डाली है। उसी का ऐलान है कि ये तुम्हारे अकल के पैमाने शहीद की शहादत का फलसफा समझने में और उसकी हयात को समझने में ये तुम्हारा दिमाग उसका अहाता नहीं कर सकता है। और आगे वाली आयत वो तफसील है कि किस किस तरह हम अपने बंदों को आजमाइश में मुब्तला करते हैं। चूंकि उसूल है अल अताया खैरुल बलाया, जितनी बड़ी आजमाइश होती है अता भी उसी कदर हुआ करती है। कुरान मजीद को समाप्त फरमाए, अपने कुलूब को अपने दिलों को ठंडक और राहत बख्शे। इरशाद क्या फरमाया, والأنفس
السماوات وبشر الصابرين. اور ضرور بھی ضرور ہم تمہیں آزمائش میں مبتلا کریں گے, بشیئن کسی بھی چھوٹی سی بات سے, من الخوف خوف مسلط کر دیا جائے گا اور پھر دیکھا جائے گا کہ زبان وقت کو دیکھ کر علائے کلمت الحق کہتی ہے یا حاکم وقت کی تلواروں کو دیکھ کر اپنے زبان کے بیان کو بدلتی ہے, جبکہ اس کے سامنے سرکٹ رہے ہوں گے اعضائے بدن کٹ کٹ کے گر رہے ہوں گے, پھر بھی اس کی کیفیت کا یہ عالم ہوگا کہ پھر بھی کہے گا کہ یہ تو ایک جان ہے, اگر ساری کائنات کی جانیں میرے میں آ جائیں تو میں باری باری ان کو اللہ کے نام پر اور رسول اللہ کے دین پر قربان کرتا ہوا چلا جاؤں. والجوع اور بھوک کے ذریعے, ونقص من الاموال اور مالوں میں کمی کر کے, والانفس اور جانوں میں کمی کر کے, والثمرات اور پھلوں میں کمی کر کے, دیے بھی اسی نے دے کر پھر فرماتا ہے کہ اب میں آزمائش ہوں. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ کی ذات وہ ہے جس نے موت اور حیات کی تخلیق فرمائی ہے تاکہ وہ تمہیں آزمائش میں مبتلا کرے کہ کون اچھا عمل کر کے میری بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے. آئیے, آج کون نہیں جانتا کہ شہزادہ رسول جگر گوشہ علی و فاطمہ الزہرا بتول کو کون نہیں جانتا ہے. فرمایا قیامت تک امت کو میں اپنے ان دو بیٹوں کا ایسا تعارف کروا کے جاؤں گا کہ رہتی دنیا تک لوگ اپنے بچوں کے نام تو بھول سکتے ہیں, اپنے نواسوں اور پوتوں کے نام تو بھول سکتے ہیں, لیکن مسلمان تو پجا رہا کائنات کا کوئی فرد بھی ایسا نہیں ہوگا جہاں سے حسین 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 کی آواز نہ آ رہی ہے. ہر جگہ سے حسین کا نعرہ بلند ہو رہا ہوگا. دیکھیے, آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کو اپنے سینے پر بھی سوار کیا, اپنے کندھوں پر بھی اٹھایا اور اپنی زلفوں کو ان کے ہاتھوں میں تھمایا اور تھما کر مدینہ کے گلی کوچوں میں نکل پڑے اور ہر طرف سے آواز آ رہی تھی, دیکھو اس جیسا منظر پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا, نانے تو پہلے بھی بہت گزرے ہیں, نواسے تو پہلے بھی بہت گزرے ہیں, نہ اس جیسا کوئی نانا دیکھا ہے نہ اس جیسا کوئی نواسا دیکھا ہے کہ جو اللہ کے حبیب کے کندھوں پر جلوہ گر ہے اور زلفیں دونوں ہاتھوں کے اندر موجود ہیں. اور صحابہ کرام صحابیات دیکھ کر واہ حسین واہ حسین واہ حسین کا نعرہ بلند کر رہے ہیں اور کیا کہتے ہیں, حضرت سیدنا فاروق اعظم. کون فاروق اعظم جانتے ہو؟ سرکار نے فرمایا کہ اے پیارے عمر, تیرے اندر ہر ایمان کا وصف موجود ہے, اگر اللہ کو منظور ہوتا میرے بعد کسی کے سر پر تاج نبوت سجایا جاتا. فرمایا وہ تیری ذات اس لائق تھی
कि तेरे सर पर नबूवत का ताज रख दिया जाता, लेकिन फरमाया अना खातमुन नबीजीन ला नबिया बादी, अब मेरे बाद कोई नबी आ नहीं सकता है। जिस गली, जिस राह, कूचे, तरीके से हजरत उमर एक दफा गुजर जाएं, कयामत तक उस गली, तरीके, कूचे, शहर में शैतान दाखिल नहीं हो सकता है। अरे जिस सीने में हजरत उमर की मोहब्बत हो, खुदाए लम यदल की इज्जत की कसम, उस पर भी शैतान का हमला हो नहीं सकता। देखिए शहादत की खबर कोई अचानक ऐलान नहीं किया गया, कोई अचानक तो खबर नहीं दी गई थी। अभी पैदा ही हुए, गुड़तियां अरब के अंदर दी जाती थीं, अशराफ से दिलवाई जाती थीं, खानदान के बुजुर्गों से, जिसके अच्छे औसाफ होते दिन पर शराफत नाज किया करती, वो अपने खानदान के उस बुजुर्ग से उन्हें बच्चों को, बच्चियों को गुड़ती दिला दे ताकि इनमें वही वसत अच्छे आ जाएं, कुर्बान जाएं आका दो आलम अलैहिस्सलाम की अज़्ज़ो शान के, हजरत उम्मुल फज़ल, हजरत सय्यदना अब्बास की जौजा, सरकार की चची जान क्या कहती हैं कि मैंने ख्वाब देखा कि सरकार के जिस्म पाक का एक टुकड़ा मेरी आगोश में आ गया, और आंख खुली तो बहुत मुस्तरिफ थी, बहुत परेशान थी। आका करीम अली सलाम की बारगाह में हाजिर हुई, अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने एक बड़ा हौलनाक ख्वाब देखा है, मैं बहुत घबरा रही हूँ। फरमाया बयान करो। जब बयान किया हजूर ने फरमाया चची जान तुम्हें मुबारक हो, तुम्हें मुबारक हो, तुम्हें मुबारक हो। फरमाया अल्लाह ताला मेरी बेटी फातिमा को बेटा क्या फरमाएगा जो तेरी आगोश के अंदर परवान चढ़ेगा। ये चार साल पहले का ख्वाब, और चार साल के बाद हजरत सय्यदना इमाम हुसैन की विलादत बासआदत होती है, और ये खबर भी आका करीम ने दी। क्यों? हुजूर की निगाह से ना कोई पिछला वक्त छुपा हुआ था, ना हाल छुपा हुआ था, ना इस्तकबाल छुपा हुआ था। अरे जब खुदा भी न छुपा तो जमाने कैसे छुप सकते थे आका करीम की निगाह से। आइए जरा गौर के साथ चंद लम्हे इमाम आली मकाम की याद में गुजारते हैं। आज जरा उस इमाम की याद कीजिए जहां पर हमारा अकीदा ये है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हर सहाबी जिसने एक लम्हा के लिए भी, एक लम्हा के लिए भी ईमान की हालत में चेहरा मुस्तफा को देखा हो, उनकी कैफियत ये है, उनका दर्जा ये है कि दुनिया के अग्यास, औतार, अब्दाल, तुरफा, मुजबा, सुलहा, आबिदीन, जाहिदीन, मुत्तकीन, पारसीन, तमाम कायनात ईमान वाले एक जगह पर खड़े हो जाएं, नबी का सहाबी घोड़े पर चढ़ जाए और घोड़े को दौड़ाए, घोड़े के सुमो से लगकर जो मट्टी गुबार बनकर उड़ती है, दुनिया का तमाम अभ्यास उस गुबार का भी मुकाबला नहीं कर सकते हैं। क्यों? कि आज नमाज की वजह से, आज कोई अच्छे अमल की वजह से किसी को कोई मकाम मिला, लेकिन सहाबी रसूल को नमाज की वजह से नहीं, रोजे की वजह से नहीं, ज़कात की वजह से नहीं, हज की वजह से नहीं, जिहाद की वजह से नहीं, तबलीग की वजह से नहीं, किसी और अमले साले के नतीजा में मनसबे सहाबियत नहीं मुयसर आया। अरे अगर मुयसर आया है तो रब्बे कुद्दूस के महबूब के चेहरे अनवर को ईमान की हालत में एक झलक देखकर जो कलमा पढ़ना नसीब हुआ है, इसको हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम यूं कहते हैं, वल्लाही लकद अरफ्तु अन्ना वजहहू
ليس لوجه تزار خدا کی قسم میں نے جب نگاہ مصطفیٰ سے اپنے نگاہ کے ملایا آپ کے چہرے پر نگاہ ڈالی واللہ خدا کی قسم میں نے پہچان لیا میں نے جان لیا ایک ہاتھ میں تورات و انجیل ہے اس کو پڑھتے جا رہے ہیں چہرے مصطفیٰ پر جب نگاہ پڑی تو کہنے لگے خدا کی قسم یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہے یقیناً یہ چہرہ اسی کا ہے جس کے لیے حضرت عیسیٰ یہ کہہ کر گئے ہیں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد یقیناً یہ محمد الرسول اللہ کا چہرہ ہے اور کلمہ پڑھتے ہیں دائرہ ایمان میں داخل ہو جاتے ہیں یہ تو ہر صحابی کا مقام ہے پھر ان میں سے کسی کو کوئی فضیلت ملی کسی کو کوئی فضیلت ملی سرکار کے زندگی باغ کا کوئی ایک رنگ تو نہیں ہے دن کو سورج چمکے حضور تبسم فرمائیں واللہ اللہ کی عزت کی قسم سورج کی روشنی مان پڑ جاتی تھی مصطفیٰ کریم کے دندان آئے مبارکہ سے جو نور کی کرن نکلتی تھی سورج اسے سلام کرتا تھا سورج اسے بھی سلام کرتا تھا کیوں کہ سورج کا نور بھی تو نور مصطفیٰ کی ایک اتنا جھلک ہے چاند کا نور بھی تو نور مصطفیٰ کا ایک اتنا جھلک ہے آئیے کون خلفائے راشدین حضرت سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ افضل الخلق تمام مخلوقات اولین سے لے کے قیامت تک نہ پچھلی امم میں کوئی ان جیسا تھا نہ حضور کی امت میں کوئی ان جیسا ہے اگر کسی کا کوئی مقام ہے تمام نبیوں اور رسولوں کے بعد انہیں سیدنا صدیق اکبر کہا جاتا ہے بالتحقیق خطبوں میں آپ ہر جمعے سنتے ہیں پھر حضرت سیدنا فاروق اعظم ہیں پھر حضرت عثمان غنی ذوالنورین ہیں پھر مظہر العجائب والغرائب امام المشارق والمغارب اسد اللہ الغالب علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ الکریم ارے جن کے چہرے کو خدا نے بزرگی عطا فرمائی ان کے چہرے کو دیکھنا ایسے ہی تھا جیسے کعبے کو تک لیا ہے یا قرآن کے ورق کو تک لیا ہے قرآن کے ورق کو تکنا کعبے کو دیکھنا ایک ہے کعبے کو دیکھنا علی کے چہرے کو دیکھنا ایک ہے پتہ چلا کہ ان کو جو جو کمالات ملے ہیں وہ مصطفیٰ کریم کے کمالات کا حصہ ہیں درود باب پر دیئے السلام و السلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ و علیہ وسلم نعرہ تکبیر اللہ اکبر حق چار یار کہنے میں شرم محسوس نہ کریں یہ میرا اور آپ کا عقیدہ ہے خدا کی قسم یہ واقعی حق چار یار ہیں اس میں کوئی شک نہیں ارے جب سیدنا صدیق اکبر کی میت پاک کو اٹھا کر یہ ان کی وصیت کے مطابق جب روضہ مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے رکھا گیا اندر سے دروازہ بند ہے اور سیدنا صدیق اکبر کی وصیت کہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں جا کر درود و سلام پڑھنا اور درود و سلام پڑھ کر عرض کرنا یا رسول اللہ قربان جائیں یہ آپ کا یار یار غار آج میت کی حالت کے اندر آپ کے دروازے پر حاضر ہے اگر اجازت ہو
تو انہیں اندر داخل کر دیا جائے, اندر سے دروازہ مقفل ہے, بند ہے, کوئی اندر کھولنے والا نہیں. آخری حالت میں ابھی یہ بات صحابہ کرام سرکار کی بارگاہ میں عرض کر ہی رہے تھے, صحابہ کرام فرماتے ہیں رب کعبہ کی عزت کی قسم ہم نے دیکھا کہ دروازہ خود بخود کھل جاتا ہے اور آواز آتی ہے ادخل الحبیب الى برا. غور کرنا, ہم ابو بکر والے بھی ہیں, عمر والے بھی ہیں, عثمان غنی ذن نورین والے بھی ہیں, مولا مشکل کشا والے بھی ہیں. ارے ہم خارجی نہیں کہ ہم مولا علی سے بغض رکھیں. ارے علی کی محبت, حضور نے فرمایا کہ فرمایا جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, جس نے من احب علی فقد احبنی فقد احب اللہ, فرمایا من ابغض علی فقد ابغضنی فقد ابغض اللہ, فرمایا جس نے میرے پیارے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, جس نے مجھ سے محبت کی تو اس کو اللہ سے محبت کرنے کے لیے اعلان کرنے کی ضرورت نہیں. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم. فرمایا تم میرے محبوب کے ہو جاؤ, میں خود تمہیں اپنی رحمت کی چادر میں چھپا لوں گا. ارے آج کون علی سے بغض رکھ سکتا ہے؟ ارے ہم اہل السنہ ہیں, ہم اہل السنہ ہیں. ارے جس بات کو میرے آقا نے فرمایا ہے اور رب نے قرآن میں اعلان کیا, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله, فرمایا جو کچھ تمہیں میرے ماں کو بتا کرے وہ لے لو اور جس سے منع کر دے اس سے رک جاؤ. اسی طرح یہ نا آقا نے فرمایا ہے یا نہیں کہ علی سے محبت کرو؟ ذرا مولا مشکل کشا سے بھی پوچھ کر دیکھ لو کہ پیارے ابو بکر کی محبت کیسی ہے. حضرت مولا مشکل کشا کی اولاد جو علوی اولاد ہے, ایک تو حسن اور حسین ہیں, سید کیسے بنتا ہے؟ سید کہتے کس کو ہیں؟ ارے سید اسے کہتے ہیں جس کی رگوں میں مولا مشکل کشا کا خون ہو اور سینے کے اندر حضرت فاطمہ الزہرا کا دودھ ہو. جب خون علی اور شیر فاطمہ ملتے ہیں تو تب حسن اور حسین بنتے ہیں. بقیہ آپ کی اولاد حضرت فاطمہ الزہرا کے نکاح کے بعد, شادی کے بعد جب آپ کا وصال پاک ہو گیا تو پھر جتنے آئے وہ علوی کہلوائے, وہ علوی کہلوائے. ان سے پوچھو ذرا ان کے نام کیا تھے. کسی کا نام ابو بکر ہے, کسی کا نام عمر ہے, کسی کا نام عثمان ہے. ارے میں پوچھتا ہوں بھلا کوئی آج اپنے دشمنوں کے نام پر اپنے بیٹوں کے, اپنے پوتوں کے, اپنے نواسوں کے ناموں کو رکھتا ہے؟ نہیں نہیں, ہرگز نہیں.
अरे कोई रखता है तो मोहब्बत वालों के नाम पर अपने पोतों के, अपने बेटों के, नवासों के नामों को रखता है। क्यों? कि इनके अंदर भी वो आला बसर पैदा हो जाए। आओ, हर तरफ से हुसैन चौराहा मदीनतुल मुनव्वरा शरीफ का है, चलो मदीने चलते हैं। मदीने का खित्ता कौन सा खित्ता है? हजरत मेरे मोहसिन लिखा हुआ मैंने देखा, काते राफिजियत वो है ही, खुदा की कसम काते खारजियत भी है। सिर्फ काते राफिजियत ही नहीं है, काते खारजियत भी है। मैं खुद वहां यूके के अंदर हजरत का मेहमान बनने का मुझे शर्फ मिलता है। वहां पर जिस तरह यहाँ हक बयान करते हैं, खुदा की कसम उसी तरह वहां उलमा की मजालिस में जिस तरह यहाँ इज्तमा है, इससे बड़े बड़े इज्तमाहात के अंदर हजरत वही मसलक बयान करते हैं जो मसलक आला हजरत है, जो मसलक गौसे आजम है, जो मसलक मौला मुश्किल कुशा है, जो मसलक उस्मान गनी है, जो उमर फारूक है, जो मसलक अबू बकर सिद्दीक है, और जिसको हजूर ने फरमाया, क्या फरमाया? फरमाया अस्हाबी कल नजूम फबी अय्यहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम, मेरे तमाम सहाबा सितारों के मानिंद हैं, इनमें से जिसकी भी मेरा कोई उम्मती इक्तदा कर लेगा वो राह हिदायत को पा लेगा। आओ चले मदीने चलते हैं। मदीना जाने को किसका दिल नहीं चाहता? बोलो सुभान अल्लाह, मुझे आवाज आए बुलंद, कहो सुभान अल्लाह। मदीना शरीफ चलते हैं। अरे जहां पर बीमारों को शिफा मिलती है, लादरों को कुव्वत मिलती है, लाचारों को चारा दर्द करने वाले आका की ज़ियारत नसीब होती है, गुंबद खजरा को तकना हजूर की कब्र अनवर को तकना है, मंजारा कबरी वजह बतलहू शफाअती। फरमाया कि जिसने मेरे रौज़ा अनवर की जियारत कर ली उसके लिए मुझ मोहम्मद अरबी की शफाअत उसके लिए वाजिब कर दी गई। आइए, ये मदीनतुल मुनव्वरा शरीफ का बाजार है। अल्लाह हजरत ने कहा है ना, दुआ मांगी है, क्या कहते हैं? मदीने के खित्ते खुदा तुझको रखे, गरीबों फकीरों के ठहराने वाले, गरीबों फकीरों के ठहराने वाले, मैं मुजरिम हूँ हजरत मौला मुश्किल कुशा की बात आपको सुना दूं। सामना सामना हो गया, सैयदना सिद्दीक अकबर हैं इधर से, इधर से अलीउल मुर्तजा हैं, इमामुल मशारिक वल मखारिब, असदुल्लाहिल गालिब, अली इब्ने अबी तालिब, करमल्लाहु तआला वजहुल करीम, आमना सामना हुआ। तो हजरत अली को जब हजरत अबू बकर ने देखा तो फरमाया, ए प्यारे अली, तुम्हारी बड़ी शान है, बड़ी अजमत है, बड़ी रिफत है, बड़ी बुलंदी है, बड़ी तकरीम है। कहा कि क्या क्या कैसे?
फरमाया कि मैंने खुद ज़बाने मुस्तफा से सुना है। हुज़ूर ने फरमाया जन्नत में वो ही जाएगा जिसके हाथ के अंदर अली की सनद होगी। हजरत अली मुस्कुरा दिए, फरमाया अगली बात भी तो सुनाओ। फरमाया वो मेरे सुनाने की नहीं, वो तुम्हारे सुनाने की है। कहने लगे फिर मैं ऐसे नहीं सुनाऊंगा, आज मदीने के अंदर मिंबर बिछाया जाए, आज अली ऐलान करेगा कि हुजूर ने फरमाया था ऐ अली जिसके हाथ में तू सनद देगा वही जन्नत में जाएगा, और सनद देने से पहले देख लेना कि इसके दिल में अबू बकर की मोहब्बत मौजूद है या नहीं। या अली, या अली, या अली क्यों नहीं कहते? नारा ना ना ऐसे नहीं, अरे वो तो हैदरी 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 जो करते हैं ना वो सिर्फ 10 दिन करते हैं। खुदा की कसम हमारा तो अंग अंग, हमारा तो सांस सांस, हमारा तो जिस्म का एक एक बाल, हमारा रोंगटा रोंगटा, हमारे जिस्म का गोश्त ओश्त हड्डियां कुत्ता मगज हर एक चीज, हर लम्हे जब तक अली का नाम न ले ले तब तक हमें नमाज में लुत्फ आता ही नहीं। हम हजूर के हर गुलाम को अपना इमाम मानते हैं, और जिन्हें ज़बाने मुस्तफा ने फजीलत दी है, मैं कौन हूं उस फजीलत का इनकार करने वाला। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर्दा फरमाने का वक्त करीब है। उठाओ सही बुखारी के अंदर हदीस पास मौजूद है, सरकार ने फरमाया ऐ प्यारी आयशा हुजूर की महबूबा है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अज़वाजे मुतहरात हमारी माओ से कहा अब मैं बीमार हूं, अगर तुम मुझे इजाजत दे दो मैं आयशा के यहां रह लूं। सब ने कहा या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम आपको बखुशी इजाजत देते हैं, हमें भी इजाजत दे दें कि हम आपको देखने के लिए आ जाया करें। फरमाया तुम्हें इजाजत है। अब हजरत आयशा को हुक्म हुआ ऐ आयशा जाओ जाओ जाकर अबू बकर से कहो, क्या कहो कि मेरे मुसल्ले पर खड़े होकर मेरे गुलामों को सहाबा को नमाज पढ़ाएं। हजरत सय्यदा आयशा कहती हैं रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा कि मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका मेरे आ मेरे अब्बा जान बड़े रकीकुल कल्ब हैं, उनसे नमाज ना पढ़ाई जाएगी, किसी और का नाम ले लीजिए। हुजूर ने फरमाया नहीं, जाओ अबू बकर को ही हुक्म दो। फिर तीसरी मर्तबा भी हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज किया आका किसी और के लिए फरमा दीजिए। फरमाया कि ऐ आयशा जो कुछ तुम कह रही हो वही कुछ मैंने रब की बारगाह में अर्ज किया, बारी ताला अगर इजाजत दे तो अली को मुसल्ले पर खड़ा न कर दूं, आवाज आई नहीं। फिर मैंने अर्ज किया ऐ बारी ताला अगर इजाजत दे तो अली को मुसल्ले पे खड़ा कर दूं। तीसरी मर्तबा भी कहा, आवाज आई ऐ मेरे प्यारे महबूबा रही सलातो सलाम जहां पर अबू बकर मौजूद हो उनकी मौजूदगी में कोई भी ऐसा नहीं जो आपके मुसल्ले पर खड़े होकर इमामत का काम कर सकता हो। फरमाया अबू बकर ही इमाम बनेंगे। सरकार ने कंधों पर उठाया हुआ है, आप बच्चे को कंधों पर उठाएं तो कदम कहां लगते हैं? सीने पर, सीने पर ही लगते हैं ना। और हुजूर का सीना वो सीना है अलम नश्रह लक सद्रका ववदना अन्क मिज़रक अल्लज़ी अन्फ़रदा सीने की कसम खुदा कुरान में बुलंद कर रहा
उस सीने पर हजरत इमाम के कदम पड़ रहे हैं, कदमों पर उठाकर आज पूरे मदीने में ऐलान हो रहा है। हजरत उमर भी आए, उन्होंने कहा ए हुसैन तेरी सवारी कितनी अच्छी है, तेरी सवारी कितनी अच्छी है, तेरी सवारी कितनी अच्छी है, तेरी सवारी कितनी अच्छी है। सरकार ने फरमाया ऐ मेरे प्यारे उमर, ये बात कहकर तूने अपना कलेजा ठंडा कर लिया, लेकिन जरा मेरे मेरे कलेजे को भी तो ठंडा कर दे। आका हुक्म फरमाए, फरमाया सवारी तो देखते हो कि रब के हबीब हैं, आमना के लाल हैं, बद्दुआ के मुखड़े वाले हैं, अलम नशरा के सीने वाले हैं, यासीन के सेहरे वाले हैं, मुजम्मल की जुर्मत मारने वाले हैं, मुदस्सर की जुर्मत मारने वाले हैं, मुजम्मल की चादर ओढ़ने वाले हैं। इधर तो निगाह गई, जरा और ऊंची निगाह करके देखो, जरा देखो तो सही, अगर सवारी इतनी हुसीनो जमील है तो देखो मेरा सवार भी कितना हुसनो जमाल वाला। ये ऐलान हो रहा था, बतलाया जा रहा था कि एक वक्त हुसैन पर वो भी आएगा कि जब कर्बला का मैदान होगा। हजूर जान रहे हैं मक्खन की गुड़ती न दी, पनीर की गुड़ती न दी, शहद की गुड़ती न दी, अरे किसकी गुड़ती थी? सिर्फ लुआब मुबारक की ही नहीं बल्कि कमली वाले आका ने सलातो सलाम ने अपनी जबान मुबारक इन हुआ इल्ला वहयुहा, इस जबान को अल्लाह के हबीब ने हजरत इमाम अली मकाम के दहन में मुंह में दाखिल कर दिया। बस दाखिल करने की देर थी, हजरत इमाम अली मकाम इस तरह से हुजूर की जबान को चूस रहे हैं जैसे बच्चा माँ के पिस्तान को चूस रहा है। निगाहे मुस्तफा देख रही थी, एक वक्त आएगा कर्बला का मैदान होगा कि वहां पर नहरे फुरात का पानी बंद कर दिया जाएगा। आज मैं अपने नवासे हुसैन को ऐसी गुड़ती दे दूं कि उस वक्त कर्बला के अंदर जितनी भी प्यास लगे, जितनी भी प्यास लगे, जितनी भी प्यास लगे, प्यास लगने के बावजूद पानी ना मांगे, पानी की तलब ना करे, बल्कि पानी तरसता था काश के मैं हुसैन के हलक से उतर जाऊं, अली कसर के हलक से उतर जाऊं, अली अकबर के हलक से उतर जाऊं, आनो मोहम्मद के हलक से उतर जाऊं, कासम 19 साल जवान के हलक से उतर जाऊं। पानी तरसता रहा हुसैन एक एक करके अपनी जाने अल्लाह की राह में कुर्बान कर करके मुस्कुराते रहे। सरकार ने जबान मुबारक की गुप्ती अता फरमाई, कर्बला का मैदान है। हिरमिला बिन ताहिर उसका भी हाल अजब हाल हुआ। इससे पहले जरा हुड की बात भी सुन लो ना, हुड की बात मैं अर्ज करता हूं कि जब तमाम आपके रुफका शहीद हो गए, सिर्फ भतीजे भांजे रह गए, तो आप एक दफा घोड़े को घोड़े की सीन पर सवार होकर यजीदी लश्कर के सामने जाते हैं और जाकर कहते हैं देखो मैं ही वो हुसैन हूं जिसके नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह है, मैं ही वो हुसैन हूं कि जिसका बाप अली मुर्तजा शेर खुदा है, मैं ही वो हुसैन हूं जिसकी माँ फातिमा जहरा है, मैं ही वो हुसैन हूं जिसका भाई हसन मुज्तबा है। जरा मुझे देखो तो सही, आज किस तरह से तुम मेरे साथ सलूक कर रहे हो, एक तरफ तो मेरे नाना का कलमा पढ़ते हो और एक तरफ जुल्मों से तुम के अंबार लगाए जा रहे हो। है कोई आज हुसैनी सिपा में दाखिल होने वाला जिसके लिए मैं ऐलान कर दूं वो हुसैनी सिपा में आ जाए
मैं वादा करता हूँ अल क़यामत के दिन नाना की शफ़ात से हिस्सा लेकर दूंगा। हजरत हुर जो अभी तक यज़ीदी फौजियों के कमांडर थे, जब उन्होंने आपका खिताब सुना और उनकी तबीयत में हलचल मच जाती है, उन्होंने दाएं देखा बाएं देखा, उसका साथी पास खड़े हुए थे, उन्होंने कहा ऐ हुर आज तक मैंने कभी तुझे इस तरह से करते हुए नहीं देखा, तेरी ऐसी हालत में मुबतला नहीं देखा, इतना मुस्तरिब नहीं देखा, फिर क्या बात है। कहने लगे खुदा की कसम मैं देख रहा हूँ मेरे एक तरफ जहन्नम है और एक तरफ जन्नत है। और ये कहा और घोड़े को एड़ियां मारी और एड़ियां मार कर भगा कर कहने लगे अगर हो सके तो आज हुसैन के लश्कर में दाखिल होकर जन्नत में जाया जाए। ये नारा हुर का था जिस वक्त फौजे शाम से निकला, ये नारा हुर का था जिस वक्त फौजे शाम से निकला के देखो यूं निकलते हैं जहन्नम से खुदा वाले, के देखो यूं निकलते हैं जहन्नम से खुदा वाले। किसी ने जब वतन पूछा इमाम अली मकाम से, किसी ने जब वतन पूछा तो हजरत ने यूं फरमाया मदीने वाले कहलाते थे अब हैं करबला वाले, मदीने वाले कहलाते थे अब हैं करबला वाले। कोई क्या मदद कर सकता था हुसैन इब्ने अली की, कोई क्या मदद कर सकता था हुसैन इब्ने अली की, ये खुद मुश्किल कुशा थे और मुश्किल कुशा वाले, ये खुद मुश्किल कुशा थे और मुश्किल कुशा वाले। अरे आज कौन मदद कर सकता था। हुर आया, उसने कहा हजरत दुआ कीजिए अल्लाह मेरी गलतियों को माफ फरमाए, अब मैं आपकी तरफ से इज़्ज़त लेकर यजीदियों से लड़ने जा रहा हूं। कईयों को वासिल व जहन्नम किया, बिल आखिर शहीद हो गए। अब हजरत इमाम अली मकाम के सामने आपके कौन 18 साल नहीं 19 साल नौजवान आपके भतीजे हजरत सैयदना कासिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए थे, जिनकी मंगनी हजरत सैयदा सगीना से हुई हुई थी। और वो हजरत इमाम अली मकाम के सामने आते हैं और आकर कहते हैं चचा जान मुझे भी इजाजत दो, मुझे भी इजाजत दो, मैं भी जाकर अल्लाह की राह में जान का नजराना पेश करता हूँ। आपने फरमाया नहीं बेटा, नहीं बेटा, मेरे भाई की ख्वाहिश ये थी कि मैं अपनी बेटी का निकाह तुमसे कर दूँ, जाओ जब मदीने जाना नसीब हो तो मेरी बेटी से निकाह कर देना ताकि मेरे भाई हसन मुज्तबा खुश हो जाएं। उन्होंने कहा चचा जहान आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन मेरे अब्बा जान ने मेरे गले में एक तावीज डाला था और कहा था बेटा इसको उस दिन खोल के पढ़ना जब कड़ाई सख्त मुसीबत का दिन हो, आज से बड़ा मुसीबत का दिन बड़ा कौन होगा। मैंने उस तावीज को खोल कर पढ़ा है, मेरे अब्बा जान ने लिखा हुआ है कि ऐ मेरे बेटा कासिम अगर मेरे बेटे हो तो एक वक्त आएगा करबला का मैदान होगा, यजीदी लश्कर होगा और मेरे भाई के खून खार यजीदी इर्द गिर्द फिर रहे होंगे, जो उस वक्त अपनी जान को हुसैन पर कुर्बान करेंगे वो उस वक्त हकीकत में रब ताला के महबूब होंगे। चाचा जान मुझे भी इजाजत दें, आपने उनको भी सीने से लगाया और इजाजत दी, वो भी जाकर कईयों को वासिल जहन्नम करते हैं, बिल आखिर शहीद हो जाते हैं। हजरत अब्बास आलमदार खैमों में जाते हैं और बेटियों का रोना देखा नहीं जाता और क्या कहती हैं कि अगर आज पानी एक चुल्लू मिल जाए तो अली असगर क्यों प्यास बुझा सकती हैं।
एक चुल्लू पानी का चाहिए। आप घोड़े पर सवार होते हैं, सर पर छोड़ते हैं, नहर फुरात में घोड़ा दाखिल किया, मशकीला पानी का भरा, एक चुल्लू पानी का उठाकर मुंह के करीब ले जाकर पीने के लिए लबों पे जब करीब किया, फौरन पीछे हटा दिया। फरमाया है अब्बास, तेरे लिए उस वक्त तक पानी पीना जायज नहीं है जब तक अली असगर प्यास को न बुझाते। छोड़ दिया। उन बेदीनों ने मश्कील पर तीर चलाकर उसको भी पानी को खत्म किया, आग के दोनों बाजुओं को पाटा, और फिर हजरत सैयदना इमाम अली मकाम के सामने हजरत सैयदना अली अकबर 18 साल नौजवान जो हुस्ने मुस्तफा के आईनादार थे, जिनका चेहरा सहाबा किराम देखते थे, जो कहते खुदा की कसम उनके चेहरे को देखकर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की याद आ जाती थी, और हजरत अली अकबर भी जाते हैं और जाकर कहते हैं देखो मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, मेरा नाम अली अकबर है, मेरा बाप हुसैन है और मेरा दादा अली अल मुर्तजा है, नहनु अक्रबु और हम ही सबसे ज्यादा करीब हैं नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के। आओ बेदीनों, मुझे पर भी तलवारें चलाओ, मुझ पर भी भाले चलाओ, मुझे भी कत्ल करो। लेकिन किसी के अंदर जुरत नहीं थी कि इमाम अली मकाम के नूर नजर लखते जिगर पर कोई तलवार चलाता। बिल आखिर तीन बारी बारी आए, उन्होंने अपनी किस्मत आजमाई दुनिया की हुकूमत हासिल करने के लिए। आपने एक ही बार में उनके तनों को सर से जुदा कर डाला, और फिर आप आए हजरत इमाम अली मकाम के पास, आकर कहने लगे अब्बा जान, अगर आज पानी का एक चुल्लू मिल जाए तो इन तमाम यजीदियों को वासिल जहन्नम कर दूं। बेटा पानी तो नहीं, अब तुम आए हो, जरा मुंह खोलो, इस पहल फम जरा मुंह तो खोलो। हजरत अली अकबर ने मुंह खोला तो हजरत इमाम अली मकाम ने अपनी सूखी जबान अपने बेटे के मुंह में डाल दी और फरमाया बेटा इसको चूस लो, क्योंकि इसी जबान ने तुम्हारे नाना जान की जबान को चूसा हुआ है। ये आलम हजरत अली अकबर भी शहीद हुए। हजरत अली असगर जब शहर बानों ने कहा इन बेदीनों को ये नहीं पता कि हमारे पास 6 माह का मासूम अली असगर भी है, ले जाओ। बच्चों पर तो काफिरों को भी तरस आ जाता है, ले जाओ। नहीं, आपने फरमाया अगर तुम्हारी ये ख्वाहिश है याद, हुसैन इसको भी पूरा करने के लिए तैयार है। आप यजीदियों के सामने गए और जाकर कहा देखो मैं हुसैन हूँ, ये मेरा बेटा अली असगर है, और ये रोता है तो रोया नहीं जाता, इसका हालत खुश्क हो चुका है, और जरा आज कोई है जो मुझे पानी मेरे हाथ में न पकड़ाए बल्कि अपने हाथ से एक चुल्लू इस मासूम अली असगर के हलक के अंदर डाल दे, बस मैं उसके लिए शफात करूंगा। लेकिन हिरमिला बिन ताहिल जिसने कमान पर तीर चढ़ाया हुआ था, निशाना बांधा मासूम अली असगर के हलकों के अंदर, तीर पैवस्त हो जाता है। बच्चे ने एक उछाला सा लिया, बच्चे की जान परवाह कर जाती है, मासूम अली असगर का तीर हजरत इमाम अली मकाम ने खींचा और एक गरम गरम खून का फवारा निकला, बच्चे को जमीन पर लटाकर और खून को आसमान की जानी फेंका और फेंककर कहा ऐ बारी ताला, इस बेदीन कौम के हाल पर मैं तुझे ही अपना गवाह बनाता हूँ। अली असगर को भी कुर्बान किया, सारा घराना ही तो कुर्बान कर दिया। जो अल्लाह ने कुरान में फरमाया है वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशुरून, ये आखिरी बात है जिसके आईनादार आज इमाम अली मकाम कर्बला के मैदान के अंदर इस आयत की तफसीर ऐसी करके दिखलाए कि क़यामत तक उस जैसी कोई तफसीर नहीं कर सकेगा। हजरत इमाम अली मकाम ने
अपने सरे अनवर पर अपने नाना जान का अमामा पहना और कमर में अपने अपने भाई हजरत हसन का पटका बांधा और हाथ में अपने बाप अली मुर्तजा की दुलफकार तलवार को थामा और कहने लगे, ऐ ज़ैनब जरा मुझे देखो, आज तुम्हारा भाई जा रहा है, दोबारा तुम्हें देखना नसीब ना होगा, लेकिन जरा ख्याल करना मेरे बाद कोई ऐसा काम ना करना जिससे अल्लाह का रसूल नाराज हो जाए, और जब मदीने पहुंचना नसीब हो तो आंखों देखा हाल नाना जान को सुना देना। तो आप शहरबानों को भी कहते हैं और सबको कहकर आखिरी सलाम करते हैं और घोड़े पर सवार होकर जाते हैं और यजीदियों को जाकर कहते हैं, ओ यजीदियों देखो, कल कभी ये ना कह देना हमें किसी ने बतलाया नहीं था, मैं हुज्जत को फिर तमाम किए देता हूँ कि मेरा नाम हुसैन है, मेरे बाप का नाम अली मुर्तजा है, मेरी माँ का नाम फातिमा ज़हरा है। वो फातिमा जब मैदाने माशर में कदम रखेगी खुदा के फरिश्ते आवाज देंगे, ऐ मैदाने माशर वालों अपनी निगाहें नीचे कर लो, फातिमा बिनते मोहम्मद का जन्नत को गुजर हो रहा है। आखिरी बात है, अल्लाह अकबर, हमारे जलसे में सिर्फ नारा हैदरी नहीं लगता, नारा तकबीर पहले, नारा रसालत बाद में, सुभान अल्लाह, यही तरतीब है नारों की, यही तरतीब है कुरान और सुन्नत के ऐन मुताबिक। कुरान में किसी को सहाबी अगर कहकर अल्लाह ने याद किया है, मामे अली मकाम घोड़े पर सवार होकर मैदान कर्बोबला के अंदर आशन शाहे कर्बोबला सबको कुर्बान करके, ओनो मोहम्मद को कुर्बान करके, कासम को कुर्बान करके, अली अकबर को कुर्बान करके, अली असगर को कुर्बान करके, सारी कुर्बानियां पेश करके हजरत ज़ैनुल आबिदीन के सर पर अपना अमामा सजाया और सजा कर कहने लगे, बेटा जाओ बैठ जाओ, तुम्हें इजाजत नहीं है, मैं तुम्हारे लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह तुम्हें जिंदा रखे, और जब तुम जिंदा रहोगे अल्लाह के हुक्म से तुम जिंदा रहोगे, और नाना जान को जाकर अपना आंखों देखा हाल सुना देना, अल्लाह ताला तुमसे मेरी नस्ल को कायनात में बढ़ाएगा। आज हजरत इमाम अली मकाम घोड़े पर सवार होकर कर्बला के शाह सवार कर्बला के मैदान के अंदर जाते हैं और जाकर कहते हैं, जरा मुझे देखो, मैं हुसैन हूँ, अली का बेटा हूँ, अली का पुत्र हूँ, फातिमा तुज़्ज़हरा का लाल हूँ, हसन मुज्तबा का भाई हूँ, जिन सभी का तुम कलमा पढ़ते हो उस नबी का मैं नवासा हूँ, मेरे सिवा इस रुए जमीन पर तुम्हारे नबी का कोई और नवासा भी नहीं है, जरा होश करो, जरा ख्याल करो। लेकिन किसी जालिम के अंदर जुरत नहीं थी, कोई तीर फेंक था, जब ये कैफियत हुई के सब सहम गए तो उधर से आवाज आई कि क्यों डरपोक बन गए हो, सारे मिलकर हमला कर दो। जब मिलकर हमला किया तो कोई तीर हजरत इमाम हुसैन के मासूम बदन में आकर लगता है, कोई चेहरे पर लगता है, कोई हलकों पर लगता है, कोई कमर पर लगता है, कोई घोड़े पर लगता है, हत्ता के आप जमीन पर गिर जाते हैं और आंखों पर हाथ रखते हैं। जब
जब उठाते हैं तो आपके सामने मंजर ही और है। क्या देखते हैं, हजरत नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जलवा कर हैं, बोतल लिए हुए हैं और हजरत इमाम अली मकाम के खून को उस बोतल में जमा कर रहे हैं। हजरत अली मौजूद हैं, हजरत फातिमा तुज़्ज़हरा की रूह पाक मुजस्सम होकर आ गई हैं। ऐ बेटा, हम तुझे लेने आए हैं। इधर से अजान की आवाज, जुमे का दिन है, इधर से अजान की आवाज आई तो हिरमला भी काहिल नहीं बल्कि शिमर शिमर जो है लईन आपकी छाती पर चढ़ जाता है। जब आपकी छाती पर चढ़ा और आपका हलक काटने लगा, आपने फरमाया, ओ शिमर जरा ठहर जा, इधर से जुमे की अजान की आवाज आ रही है। पहले हुसैन रब को सजदा तो कर ले, लेकिन ऐ शिमर मैं देख रहा हूँ, मेरे नाना जान ने सच फरमाया था कि एक कोड़ी कुत्ता है जो मेरे अहले बैत के खून में मुंह डालता है, वो तेरे सीने पर कोड़ का ताग है। यकीनन तू ही मेरा कातिल है, याद रख तू ही मेरा कातिल है। जब मेरा सर सजदे में हो उस वक्त मेरा सर तन से जुदा करना। अब जरा गौर करना, बड़े आखिरी लम्हात हैं, ये इस गुफ्तगू का हासिल है। इधर से हजरत इमाम अली मकाम का सर पाक कट रहा है, उधर से सजदा अदा हो रहा है। उन बेदीनों ने समझा कि शायद हमने आज मार का जीत लिया है, आज हम ये जंग जीत चुके हैं। जबकि ये तो जिस तरह पहले उलमाए कराम से सुन चुके हैं, ये कोई हुकूमत लेने या दिलाने की जंग न थी, ये तो कुल जा अल हक व ज़हक अल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूका। ये तो हक व बातिल की जंग थी, एक तरफ ना हक, एक तरफ बातिल, एक तरफ फिस्क, एक तरफ फजूर और एक तरफ हक ही हक है, हक ही हक है। और जब इमाम अली मकाम का सर तन से जुदा कर दिया गया तो उस वक्त ऐलान हुआ कि ताकि सबको पता चल जाए कि इमाम अली मकाम कत्ल कर दिए गए, तो फिर उस वक्त आपका सरे अनवर आसमान की जानिब उछाला गया, नीचे से नेने भाले और तलवारों को ऊंचा किया गया, ऐलान किया गया, आज जिसके नेजे पर हुसैन का सर आ जाएगा उसको भारी भर इनाम दिया जाएगा। अब तमाशा देखो, कुरान ने कैसे अजब अंदाज के अंदर कितने साल पहले नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिल पाक पर जिस कुरान का नजूल हुआ है उसी के अंदर तो अल्लाह ने ऐलान किया है, वला तहसबन الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل احياء عند ربهم يرزقون। तुम उनके बारे में गुमान भी ना करो जो अल्लाह की राह में कत्ल कर दिए जाए। आज इसकी तफसीर हजरत इमाम अली मकाम जाहिर करने लगे हैं। जरा होश रुबा हो जाओ, जरा अकल के साथ, जरा गौर व फिक्र के साथ, जरा सोचो तो सही। चारों तरफ कमाने ही कमाने, तलवारें ही तलवारें, भाले ही भाले हैं और इमाम अली मकाम का सर फेंका गया, ऊंचाई की जानिब उछाला गया ताकि ऐलान हो जाए कि जंग खत्म हो गई है। असल में तो जंग शुरू ही अब हुई है, बातिल ने मिटना था वो मिट गया है, जिस तरह से पहले भी सुना। आपका सर नेने पर आकर जैसे ही दिखता है और उस वक्त के सब लोगों ने सुना, आपने अलहम से कुरान पढ़ना शुरू किया, एक एक आयत, एक एक रुकू, एक एक पारा, अलहम से लेकर रब्बे काबा की इज्जत की कसम, जो जो सर तन से जुदा हो चुका था, जो बेदीन समझते थे कि शायद हम कामयाब हो गए, अल्लाह ने फरमाया, ऐ हुसैन जरा आज इस आयत की तफसीर करके तो दिखला दे। वला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशउरून। फरमाया तुम इन्हें मुर्दा ना कहो,
आपने अलहम से लेकर वन्नास तक कुरान की तिलावत कर डाली। फिर लोग हैरान थे कि अजब मंजर है, इधर से ये सरकन से जुदा है। घंटों गुजर गए और हजरत इमाम का सर कुरान की तिलावत कर रहा है। इधर से हजरत सैयदा ज़ैनब दौड़ती हुई आ रही हैं और कहती हैं, ओ जालिमों हटो, ओ बेदीनों हटो, इधर मेरा भाई हुसैन आया था, आज मुझे उसका आखिरी दीदार कर लेने दो। उन बेदीनों ने कहा, इसे देखे भी, वो तो लोग सर काट कर भी तरफ ले गए हैं। पीछे से हजरत सकीना दौड़ती हुई नन्ही बच्ची आ रही है, कहती है, फूफी जान कहाँ हो, बाबा कहाँ है, जरा आओ। आपने आवाज दी, ए बेटी सकीना आ जाओ, इधर तुम्हारा बाबा पड़ा हुआ है। जब हजरत सकीना ने हजरत इमाम अली मकाम को देखा तो आप पहचाने भी नहीं जाते थे, पूरा जिस्म तीरों से छलनी हुआ हुआ था, भालों के निशान थे, खून में नहाई हुई लाश। हजरत सकीना बाप के सीने पर गिर जाती हैं और हजरत सैयदा ज़ैनब ने उठाया, उस तन से आवाज आई, ऐ मेरी प्यारी बहन ज़ैनब, आज तो जरा थोड़ी देर मेरी बेटी को मेरे सीने पर लेटा रहने दो, फिर दोबारा कभी नसीब ना होगा। और उसके बाद 7 दिन तक आसमान से खून की बारिश हुई, जिन्नात ने नोहा खानी की, और जहां जिस कपड़े पर वो खूनी बारिश के कतरे गिरे वो कपड़े फट तो गए लेकिन वो खून के निशान न गए। अल्लाह ताला ने एक मर्तबा नहीं, फिर उसके बाद कूफा के बाजार के अंदर भी इमाम अली मकाम ने अलहम से लेके वन्नास तक कुरान की तिलावत की, फिर दमिश्क के बाजार के अंदर भी, और जब एक कारिये कुरान आगे आगे चल रहा था, सूरह कहफ की ये आयत पढ़ रहा था, وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ। और उस वक्त आपने फरमाया, ए कुरान पढ़ने वाले, ओ कारी जरा चुप कर जा, तेरी तरह तो कुरान पढ़ने वाले बहुत हैं, लेकिन मेरे जैसा कुरान पढ़ने वाला कयामत तक पैदा नहीं होगा। आपने फरमाया, ए कारी कुरान चुप कर जा, कारी कुरान चुप किया, उससे आगे इमाम अली मकाम ने कुरान पढ़ना शुरू कर दिया और पढ़ते पढ़ते वन्नास तक कुरान की तिलावत की और अल्लाह ने ऐलान कर दिया, देखो ये शहीद है और शहीद जिंदा होता है, जिंदों को पीटा नहीं जाता, जिंदों को नक्शे कदम पर, जिंदों के नक्शे कदम पर चला जाता है। इमाम अली मकाम ने कर्बला के अंदर ऐसी हालत में नमाज को नहीं छोड़ा, ऐसी हालत में भी पर्दों को तरक नहीं किया, ऐसी हालत के अंदर भी ऐसी वसीयत करके गए कि मेरे बाद भी ऐसा कोई काम न करना जिससे अल्लाह उसका रसूल नाराज हो जाए। अगर हम हुसैन से मोहब्बत करते हैं, आज अहद करके उठो कि हम नमाज भी पढ़ेंगे, हम नमाज भी पढ़ेंगे, नमाज भी हुसैन के अंदाज में पढ़ेंगे, अपना खून इस्लाम के लिए वक्फ जानेंगे, अपने बच्चे वक्फ जानेंगे, अपनी औलादें वक्फ जानेंगे। क्यों? हजरत ख्वाजा ख्वाजगान अताए रसूल हिंदुल वली हजरत ख्वाजा मईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ने कमाल की बात कह दी। क्या फरमाते हैं? शास्तु हुसैन, शास्तु हुसैन, बादशाह अस्तु हुसैन, दीन अस्तु हुसैन, दीन पना अस्तु हुसैन, सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बिनाए ला इला अस्तु हुसैन, कत्ल हुसैन असल में मर के यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर कर्बला के बाद। इधर से हजरत सुल्तानुल आरिफीन सुल्तान मोहम्मद बाहु के रूह तड़पती है, वो क्या फरमाते हैं, उनकी बात भी सुनो। फरमाते हैं, जे कर दीन इलम विच हो दा तां सर
नेवे क्यों चढ़ दे पानी क्यों बंद कर दे पर सादिक दीन उना दे बाबू जेड़े सर कुर्बानी कर दे इल्ला बिल्लाहिल अलीयल अजीम। दुआ करता हूँ अल्लाह ताला मेरे मोहसिन मेरे मुशफिक मुझसे बहुत ज्यादा अखलास व मोहब्बत से पेश आने वाली मुखलिसाना शख्सियत हजरत किबला अल्लामा मुफ्ती मुफस्सिर कुरान, मैं वहाँ पे आपकी लाइब्रेरी को देखा, अकल दंग रह गई कि यहाँ पर भी लाइब्रेरी का ही आलम है। उलमा को जिस किताब की जरूरत पड़ती है वो हजरत से रजू करते हैं। टीवी वहाँ पर उम्मा चैनल चल रहा होता है और हजरत वहाँ पर बैठे हुए सारे यूरोप वालों के सवालों के जवाब दे रहे होते हैं। ये कैफियत, ये शान, ये रिफत, ये बुलंदी अल्लाह ने इसलिए अता की कि आप काते खारजियत भी हैं, काते राफरियत भी हैं और महाफिजे मसलक के अहले सुन्नत भी हैं और महासिने अहले सुन्नत के साथ साथ महाफिजे मसलक के इमाम अहमद मोहम्मद रजा भी हैं। दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आपको इमाम आली मकाम की सुन्नत के मुताबिक जिंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमाए। फमा अलीना इल्ला बिलाहुल मुबीन।